क्या होता अगर हमारे इंडियन क्रिकेटर्स रोहित शर्मा, विराट कोहली और MS धोनी कोई ट्रैक्टर ओन करते तो चलो देखते हैं उनकी पर्सनैलिटी को कौन सा ट्रैक्टर मैच करता है। सबसे पहले आते हैं रोहित शर्मा। रोहित शर्मा अगर कोई ट्रैक्टर ऑन करते तो वो करते न्यू हॉलैंड 3630 को, क्योंकि हमारे रोहित शर्मा की पर्सनैलिटी को सिर्फ न्यू हॉलैंड 3630 ट्रैक्टर ही मैच कर पाएगा। अभी देखते हैं विराट कोहली की। तो विराट कोहली जैसे धुआंधार बैटिंग करते हैं तो उसी तरह उनकी पर्सनैलिटी को जॉन डीरे का 50-50 जी ट्रैक्टर ही मैच कर पाएगा, क्योंकि जिस एग्रेसिव मूड में हमारे विराट कोहली रहते हैं उसी मूड में ये जॉन डीरे का 50-50 जी ट्रैक्टर भी रहता है ना। नंबर 1 से पहले अगर आप भी हनुमान जी के सच्चे भक्त हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके कमेंट सेक्शन में जय श्री राम जरूर लिखें। अभी सबसे लास्ट में देखते हैं MS धोनी की। तो जैसा आप देख रहे हो MS धोनी स्वराज कंपनी का 963 FE ट्रैक्टर चला रहे हैं, तो हम मान सकते हैं कि उनकी पर्सनैलिटी को यही ट्रैक्टर मैच